नमस्कार, मैं विवेक डोगरा। आप देख रहे हैं प्राइम 80 न्यूज। आइए नजर डालते हैं आज की कुछ ताजा सुर्खियों पर। संभल में ठाई ठाई की आवाज निकालने वाले दरोगा मुठभेड़ में घायल। यह वही दरोगा जी है जिन्होंने पिछले साल अक्टूबर में मुठभेड़ के दौरान पिस्टल से फायरिंग नहीं होने पर मुंह से ही ठाई ठाई की आवाज निकालकर एक बदमाश को पकड़ा था। कल संभल जिले के थाना असमोली क्षेत्र में मुठभेड़ में अमरोहा जिले का एक बदमाश गिरफ्तार हुआ है। बदमाश के पैर में गोली लगी है। वहीं ठाई ठाई की आवाज निकालने से सुर्खियों में छाए दरोगा भी मुठभेड़ में घायल हुआ है। गोली उनके हाथ को छूते हुए निकल गई। दरोगा और बदमाश को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। उधर मौके से भागे बदमाश को पकड़ने के लिए काबिल की गई, लेकिन वह पुलिस के हाथ नहीं आ सका। कहाँ जा रहे थे आप लोग? हम लोग अलिया नेकपुर के पास में चेकिंग कर रहे थे और वहाँ पर ये लोग जो है जी अचानक हुआ, ये मुठभेड़ जो है अचानक हुई वहाँ। कितने बदमाश थे सामने? और सामने मेरे को इतनी जानकारी नहीं है सामने कितने थे। बाइक पर थे? कैसे बाइक पर थे। तो फिर फायरिंग कैसे हुई आप लोगों के बीच में? रुकने के लिए इनको इशारा किया तो ये अपना जो है भागने के प्रयास में। जी, तो आपके बदमाशी की फायरिंग से भी गोली लगी? जी, बदमाशी की गोली? हाँ, एक बदमाश से भी गोली लगी। और दूसरा जो बता रहे थे आप? दूसरा भाग गया है वो। क्या मामला? ये थाना असमौली क्षेत्र में चौड़ा कंबो के पास में दो अपराधियों के आने की सूचना मिली थी, जिसमें घेराबंदी की गई थाना पुलिस द्वारा। और इसमें जब घेराबंदी की गई तो दो मोटरसाइकिल सवार आ रहे थे अलिया नेकपुर की तरफ से। उन्होंने पुलिस पे फायरिंग किया। पुलिस पे फायरिंग करने में हमारा एक एसआई घायल हो गया। इसी में काउंटर फायरिंग में एक अपराधी घायल हुआ है, जिसकी बाद में शिनाख्त हुई है सद्दाम के रूप में, जिसके ऊपर अभी प्राइमा फेसिया पता चला है कि लगभग 13 मुकदमे थे आसपास के अमरोहा, बदायूं, मुरादाबाद, संभल आदि जनपदों में लूट चोरी आदि के। और इसका एक साथी मौके की नजाकत देखते हुए भाग गया है अभी गन्ने के खेत में, जिसकी कॉम्बिंग जारी है। पूरी टीम लगी हुई है उसको भी पकड़ने के लिए और जल्द से जल्द उसकी भी गिरफ्तारी सुनिश्चित की जाएगी। सभी घायलों को अस्पताल भेजा गया है और यहाँ पे कॉम्बिंग जारी है। क्या इसमें इनाम भी घोषित है? इनाम अभी नहीं घोषित था इस पे, लेकिन क्रिमिनल हिस्ट्री है इसकी। लगातार इस क्षेत्र में चोरी, लूट जैसे अपराध कर रहा था और बहुत ही सक्रिय अपराधी था इस क्षेत्र का, जो लगातार अपराध कर रहा था। पुलिस टीम में कोई घायल? हाँ, एक एसआई घायल हुआ है हमारा, एक एसआई मनोज है वो घायल हुआ है, वो भी हॉस्पिटल में एडमिट है और अभी उपचार चल रहा है उसका। संभल से सत्यपाल यादव की रिपोर्ट।